हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे चैनल में जिसका नेम है एक्वेरियम लवर एंड एक्वेरियम डिस्कवरी। आज का जो वीडियो है वो इस चीज़ को लेकर के है कि कभी कभी आपकी फिश एक्वेरियम के अंदर ऊपर आकर के सांस लेती हैं या पानी की सतह पर आती हैं, जिसे हम लोग गैस्पिंग बोलते हैं। गैस्पिंग मतलब मछली का पानी के ऊपर सांस लेना। ये किस कारण से होता है, क्यों होता है, किस वजह से होता है, इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में। सबसे पहला कि फिश ऊपर आती ही क्यों है या गैस्पिंग क्या होता है। तो फिश ऊपर तभी आएगी या तो कि आपके पानी में कोई कमी है, या पानी में ऑक्सीजन नहीं है, या पानी आपका बहुत गंदा है। गैस्पिंग होता है पानी में, जो पानी की सतह है आपकी, वहां पर आकर मछली अपने मुंह से सांस लेती है, उसे हम बोलते हैं गैस्पिंग। अब आते हैं ये कारण क्यों होते हैं और कैसे होते हैं। तो सबसे पहले, जैसे हम लोग भी जीव हैं, यदि किसी बड़े से कंटेनर में हमें सील्ड पैक कर दिया जाए, बाहर से कोई हवा अंदर नहीं आएगी और अंदर से हवा कोई बाहर नहीं जाएगी, तो ऐसे कंटेनर में हम कुछ समय तक ही जिंदा रह पाएंगे। अगर कंटेनर छोटा है तो कंटेनर की अंदर की ऑक्सीजन हम जल्दी ही ले लेंगे और हमारी CO2 जब बाहर निकलेगी तो कंटेनर के अंदर ऑक्सीजन पूर्ण रूप से खत्म हो जाएगी। जब ऑक्सीजन खत्म होगी तब आपको चक्कर आना या बेहोश होना ये शुरू हो जाएगा। जब आप बेहोश हो जाएंगे और ऑक्सीजन कम ले पाएंगे तो आपका हार्ट खुद ही अपने आप बोल जाएंगे और आप क्या है, मर जाएंगे। क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो आप जाहिर सी बात है मर जाएंगे। अब चाहे वो मैं खुद हूँ या कोई और भी इंसान हो, कोई भी हो, अगर इसका कंटेनर बंद है तो उसकी डेथ पक्की है। सेम कंडीशन अप्लाई होती है हमारे एक्वेरियम के अंदर। जो हमारा एक्वेरियम है, कई लोग जाते हैं दुकान पर, भैया एक्वेरियम दे दीजिए या फिर पॉट दे दीजिए। नया नया शौक होता है, जानकारी नहीं होती है। तो वैसे ये फर्ज, चाहे वो शॉपकीपर हो या आप फिश मुझसे ले रहे हैं, तो चाहे मैं हूं या कोई और भी हो मेरी जगह पर, तो ये हम सभी का फर्ज बनता है कि जो हमारा ग्राहक है, जो हमारे पास आ रहा है, उसके पास पूर्ण जानकारी नहीं होती है। वो इस शॉप में बिल्कुल नया होता है। जब कोई नया इंसान आया आपके पास तो आप उसे बताओ कि देखो भैया, आप अगर ये सामान नहीं लेंगे तो आपकी फिश को ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। कोई नया इंसान आपके पास आया, बोला भैया हमें पॉट दे दीजिए या एक्वेरियम दे दीजिए छोटा सा, तो उसे जानकारी नहीं है कि इसमें क्या क्या लगता है। तो आप उससे बोलिए, अगर आप पॉट ले रहे हो तो पॉट में कम से कम आप एयर पंप तो ले ही लीजिए, ताकि आपके पानी के एक्वेरियम, जो आपका पॉट है, उसमें जो आप पानी भरेंगे उसमें बबल्स बनते रहें। अब ये एयर पंप क्या होता है, जिन्हें जानकारी है बहुत ही अच्छी बात है, जिन्हें जानकारी नहीं है तो वो उस चीज को ध्यान से समझे। आप एक्वेरियम लेकर के दुकान से आ गए, आपने पानी भरा, अपनी फिश को रखा। जब फिश खाना खाएगी, जाहिर सी बात है गंदगी करेगी। उसको साफ करने के लिए आप लेते हैं फिल्टर। आप इस प्रकार की फिल्टर ले लेते हैं या इससे बड़े फिल्टर है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन से फिल्टर लेते हैं। चलिए, आपने फिल्टर ले लिया, तो इस फिल्टर में आपको एयर बबल का ऑप्शन मिल जाता है। पर ये एयर बबल कब तक देता है? एयर बबल क्या होता है? जो आपकी हवा है आपके आसपास, जो एटमॉस्फेयर में जो एयर है, ऑक्सीजन है, ये इसको खींचता है और आपके एक्वेरियम में पाइप से क्या है, फ्लो करता है बबल्स के रूप में, जिससे क्या है, हमारे एक्वेरियम के पानी में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में बनी रहती है। पर ऐसे फिल्टर्स में एक कमी है, जब इनका स्पंज पूरा गंदा हो जाता है, पूरा कंप्रेस कर लेता है गंदगी खींच के, तो इसका यहाँ से जो बबल्स निकलते हैं, बबल निकलना बंद हो जाते हैं। अब मान लीजिए कि ये बबल रात में 9 बजे या 10 बजे या उसके आगे पीछे भी, जो भी आपका टाइम सोने का है, उसके बाद अगर ये बबल बंद हो जाते हैं, फिर आप तो सीधा सुबह ही जागोगे।
जब आपने सुबह अपना एक्वेरियम देखा, सारी फिश खत्म। या आपने टैंक से पहले देखा तो आपकी फिश ऊपर सांस ले रही है। अब ऊपर सांस ले रही है तो चांस बचने का फिश का है, या आप तुरंत ही इसके स्पंज को साफ कीजिए ताकि फ्लो फिर से शुरू हो जाए ऑक्सीजन का, तो हो सकता है फिश आपकी बच जाए। यदि फिश मर गई तो उसका फिर कोई इलाज नहीं है। तो यदि आपके पास एक्वेरियम है तो आप एयर या आपका फिल्टर है ये तो ले ही लीजिए, पानी साफ रखना है। इसके अलावा हमेशा एक एयर पंप जरूर लीजिए, और उसका कनेक्शन जो है वो हमेशा इन्वर्टर लाइन से कीजिए, ताकि कभी भी अगर लाइट चली जाती है रात में, आपके पास तो इन्वर्टर में पंखा चल रहा है लेकिन आपको नहीं मालूम कि हमारा एयर पंप चल रहा है कि नहीं चल रहा है। मान लीजिए उसका प्लग लाइट से लगा हुआ है, इन्वर्टर से नहीं है, वो तो बंद हो जाएगा। तो इस कंडीशन में आप हमेशा एयर पंप लीजिए, उसको इन्वर्टर लाइन से लगाई दीजिए। आपका फिल्टर से बंद हो गया कोई दिक्कत नहीं, पर एयर पंप बंद ना हो। हमेशा आपके पानी में बबल्स बनते रहें ताकि एयर का जो ऑक्सीजन का फ्लो है पानी के अंदर वो बराबर बना रहे और हमारी फिश को प्रॉब्लम ना हो। तो ये हो गया हमारा एयर पंप के बारे में। अब किन कारणों से हमारी फिश पानी के ऊपर आती है? 3 ही कारण है। या तो पानी में ऑक्सीजन नहीं है आपकी, तो अब वो पानी के अंदर सांस ले नहीं पाएगी, तो उसका जी मचलेगा तो वो पानी के ऊपर की ओर आएगी, ऊपर हवा गैस्पिंग करेगी। पर फिश के गिल्स बने हैं पानी से ऑक्सीजन लेने के लिए, तो वो हवा में मतलब पानी सतह पर आकर कुछ टाइम तक ही ऑक्सीजन ले पाएगी वो, उसके बाद वो वही चक्कर खा गिरना और एक्वेरियम में सुस्त हो जाना और धीरे धीरे मर जाना, ये तय है। पहला कारण तो ये हो गया कारण आपका कि ऊपर क्यों आई। दूसरा कारण, आपका जो पानी है वो बहुत ही गंदा होगा, उसमें ऐसे गंदगी है पानी के अंदर। अगर आपको कांच साफ दिख रहा है तो कुछ और गंदगी है, कांच गंदा ही दिख रहा है तो इसका जाहिर सी बात है कांच गंदा दिख रहा है तो पानी गंदा है हमारा, तो उसको साफ कर लीजिए, आपकी फिश ऊपर नहीं आएगी। तीसरा कारण हो सकता है कि फिश भूखी हो, ज्यादा भूख लगी हो तो इसलिए वो बार बार ऊपर आ रही हो, कुछ खाने को आ जाए, या जो भी मेरा मालिक है वो समझ जाए कि मैं बार बार ऊपर क्यों आ रही हूँ, तो मुझे कुछ खाने को दे दे। तो भूख का कारण भी हो सकता है, या ऑक्सीजन कारण हो सकता है। तीसरा, आपका टैंक बहुत ज्यादा गंदा हो। तो इन 3 कारणों से ही फिश हमारी ऊपर आती है। तो आप इन तीनों कारणों से क्या उसको बचा करके रखें। अब कुछ लोग चाहते हैं कि हम एयर पंप ना लगाएं, ज्यादा हमें भीड़-भाड़ नहीं करना है सामानों का, तो आप रेगुलर अपने फिल्टर को, अगर आप इंटरनल फिल्टर में ही जाना चाहते हैं तो आप एक रेगुलर वे में आप चेक करते रहें कि आपका फिल्टर गंदा तो नहीं हुआ। आप इसका स्पंज साइड से देख लीजिए, आपको दिख जाएगा एक्वेरियम के अंदर ही ये कितना ऊपर तक उठा है। उठा वाला जब गंदगी जब करता है ना तो पानी खींचता है उसको, अगर ज्यादा ऊपर उठा है तुरंत साफ कर दो उसको। तुरंत साफ कर देंगे तो आपका स्पंज भी साफ बना रहेगा और ऑक्सीजन का फ्लो भी बराबर बना रहेगा। अगर आप थोड़ा और रुपए खर्च कर सकते हैं तो जो आपके टॉप फिल्टर्स हैं, टॉप फिल्टर्स में कई फिल्टर ऐसे आते हैं जो बिल्कुल साइलेंट होते हैं, साइलेंट भी होते हैं, साथ में उनका फ्लो भी कम होता है। बड़े टॉप फिल्टर्स लेंगे उनमें फ्लो बहुत ज्यादा होता है, फिश को प्रॉब्लम होगी, आपकी फिश आधे टाइम पानी की फोर्स से उड़ती ही रहेगी। तो आप टॉप फिल्टर ऐसा लगाएं जिसमें ज्यादा फोर्स ना हो, और टॉप फिल्टर्स में बबल हमेशा क्रिएट होते हैं, उसका स्पंज ऊपर होता है तो उसमें चोक होने वाली कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो आप टॉप फिल्टर्स भी लगा सकते हैं इस कंडीशन में, अगर आप चाहते हैं कि आपको मतलब बार बार साफ नहीं करना इसका स्पंज या एयर पंप नहीं लगाना है, तो उस कंडीशन में आप इस पर भी जा सकते हैं। एक और अच्छी चीज है कि यदि आपके पास छोटी फिशेस हैं तो आप अपने एक्वेरियम में प्लांट्स को लगा दें। तो प्लांट्स आपके ऑक्सीजन क्रिएट करते रहते हैं, दिन में आप चेक ही कर लेंगे अपने फिल्टर को, रात में आप लाइट खोल दीजिए, अपना प्लांट जो अपना काम करता रहेगा, ऑक्सीजन कभी कभी होगी नहीं। तो इस प्रकार से भी आप कर सकते हो। तो मे भी आप सभी को मेरी बात जो मैंने बताई है आपको समझ में आ गई होगी कि हमारी फिश जो है वो किन कारणों से ऊपर आती है, क्या उसके सलूशन है, फिर कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जिनकी जानकारी हम आपको लिंक्स में
डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो वहाँ से आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। और कुछ सामान ऐसा है जो आपको लेना है तो आप ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी रूप से मेरे स्टोर से ले सकते हैं। उसकी लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आपका जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है, फ़ोन नंबर है या जीमेल आईडी है, सारी चीज़ें हम व्हाट्सएप में कर देंगे। वहाँ से आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, या कोई और जानकारी चाहिए हो आपको या कोई प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही हो एक्वेरियम में, तो आप वो भी मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं या मुझे कॉल करके बता सकते हैं। धन्यवाद।